गाइस, आज का सवाल ये है कि टाइपिंग टेस्ट कैसे होगा। तो टाइपिंग टेस्ट गाइस होगा आपका कंप्यूटर पे ही, परंतु आपको टाइपिंग पेज से देखकर ही करनी होगी। आप इस भ्रम में ना रहें कि आपको टाइपिंग स्क्रीन से देखकर करनी होगी। गाइस, ये पेपर ले रहा टीसीएस है, पर इसके लिए रूल रेगुलेशन ट्रिपल एससी ने देना है और ट्रिपल एससी का रूल रेगुलेशन कहता है कि आपको टाइपिंग पेज से देखकर करनी होगी। गाइस, इसके पीछे कुछ रीजंस होते हैं। इनका टाइपिंग टेस्ट लेने का मकसद एक तो ये होता है कि बच्चे को अच्छी टाइपिंग आती हो, दूसरा मकसद ये होता है कि बच्चों को छटनी भी करना है। अब बच्चे छटनी कब होंगे? जब एक अच्छे लेवल का टेस्ट होगा। स्क्रीन बेस्ड में तो अनफेयर कंपटीशन होगा। जो बच्चा पेपर मोड से 22-23 की स्पीड निकालता है, वो बच्चा भी स्क्रीन पे अगर आप देख के टाइपिंग करवाओगे तो वो 30 की निकाल देगा। बहुत सारे बच्चे क्वालिफाई हो जाएंगे। इनके पास लिमिटेड सीट्स हैं, इन्होंने बच्चों को छटनी करना है। तो आप बिल्कुल भी माइंड में विचार ना लाएं कि स्क्रीन से होगा, पेपर से ही होगा। एक अच्छे लेवल का टेस्ट होगा, आपको तैयारी भी एक अच्छे लेवल की करनी होगी। तो गाइज, मैं पहले भी बता चुका हूं, इस टेस्ट को पास करने का फिनिशिया ये टेस्ट सीरीज है। टेस्ट सीरीज 1.0 से लेकर 4.0 सारी की सारी लो, सारे प्रिंट आउट निकालो, डेली टेस्ट दो। हो ही नहीं सकता आपका टाइपिंग टेस्ट रह जाए। और स्प्रेडशीट टेस्ट की पीडीएफ लो, सारे टेस्ट लगाओ गाइज। अगर आप सिलेक्शन चाहते हो तो नियत से, सच्चे दिल से तैयारी करो, भ्रम में ना रहो। वास्तविकता यही है कि टेस्ट अच्छे लेवल का होगा तो तैयारी भी अच्छे लेवल की ही करनी होगी। बाकी आप सभी के कमेंट्स का मुझे इंतजार रहेगा। विश यू ऑल द बेस्ट। थैंक यू।